नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमरिंदर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ओम एंटरप्राइजेज। तो दोस्तों, आज है हमारे पोल्ट्री फार्म का 25वां दिन। तो 25वें दिन पे आज हमने इनको सादा पानी दिया है। दिन में भी और शाम को भी सादा पानी ही देंगे, क्योंकि इनकी टॉक्सोल की भी हमने डोज जो है पूरी कर दी थी। और अब इनमें कोई दिक्कत नहीं है, तो हमें कुछ और लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आज की मोर्टेलिटी एक थी, छोटा ही बच्चा था और उसमें कुछ खास नहीं दिखा, दाना कम खाने की वजह से। उसका पोटा भी बहुत छोटा था और बाकी थोड़ी सी जो दिक्कत थी वो इकोलाई की थी। इकोलाई छोटा बच्चा था, इसलिए वो चला गया। तो और बर्ड में तो दिक्कत नहीं नज़र आ रही है। और दोस्तों, तो आज 25वें दिन तो था, बस इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।